हम लोग झारखंड से आ रहे हैं, उड़ीसा से आ गए हैं। यहाँ पर खाना खाने के लिए रुके हैं। बड़ी धूप दे रहे हैं। ये देखिए होटल यही है हम लोग का होटल। और यहाँ पर जगह हाथ धोने के लिए जगह है। यहाँ देखिए यहाँ भी खाना खा सकते हैं। देखिए जगह मस्त है, जंगल है। एक रहना आदमी लोग खाना खाने के लिए बैठे हैं। ऑर्डर दिए हैं। पूरा जंगल है, जंगल है। आज कहीं नहीं जाना है। ठंडा पानी पी ली। वही तो गला 2 दिन। ये देखो उड़ीसा होटल में आज हम लोग यही चीज़ खाना है। पानी बात नहीं। देखो मछली कहाँ मच्छी है? वो वाला सब मस्त। जंगल का है कोंडल शायद कोंडल कर ला भजा आरू क्या कुंदरू? ओके बाय। और बना था।